हाय एवरीवन, आज हम आपको खांसी क्या होती है इसके उपाय बताएंगे और इसके बारे में बताएंगे। खांसी एक आम लेकिन परेशान करने वाली समस्या है। आइए इसे सरल तरीके से समझते हैं। चलिए अब जानते हैं खांसी क्या होती है। खांसी हमारे शरीर का एक प्राकृतिक बचाव तंत्र डिफेंस मैकेनिज्म है। जब गले, नाक या फेफड़ों में कोई बाहरी चीज़ जैसे धूल, बैक्टीरिया, वायरस या बलगम जाती है तो शरीर उसे बाहर निकालने के लिए खांसी करता है। आइए अब जानते हैं खांसी के प्रकार। नंबर 1 होता है सूखी खांसी यानी ड्राई कफ। ये जो सूखी खांसी होती है ये बिना बलगम की होती है। गले में जलन या खुजली महसूस होती है। गाइस, अगर आपको इसमें से कोई सिम्टम दिखाई दे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। सूखी खांसी का कारण होता है सर्दी, एलर्जी, धूल, धुआं, वायरल इन्फेक्शन। नंबर 2 होता है बलगम वाली खांसी यानी कि वेट कफ। इसमें गाइस क्या होता है, जब हम खांसते हैं तो बलगम निकलता है जिसको म्यूकस भी कहते हैं। इसको हम गीली खांसी भी कहते हैं। इसका कारण क्या होता है, जैसे संक्रमण या इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम, फेफड़ों में इन्फेक्शन। खांसी के मुख्य कारण क्या होते हैं? जैसे ठंडी चीज़ें खाना या पीना, ये खांसी का सबसे मुख्य कारण होता है। फ्रिज से निकाल कर एकदम ठंडा पानी पी लेना, वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन। इसमें जैसे एलर्जी, धूल, धुआं, परफ्यूम, पालतू जानवर आदि से ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन पैदा होता है। अगला है सिगरेट या प्रदूषण। जो लोग सिगरेट पीते हैं या धुएं वाली जगह पर ज़्यादा रहते हैं तो उसको भी खांसी होने की ज़्यादा संभावना रहती है। अगला है एसिडिटी, पेट का एसिड ऊपर आना। अगर ज़्यादा एसिडिटी जिसको बनती है, जिससे पेट का जो एसिड होता है वो ऊपर आता है, तो उसकी वजह से भी खांसी हो जाती है। आइए अब जानते हैं खांसी के घरेलू रामबाण उपाय क्या हैं, जिसको करने से खांसी तो ख़त्म होती है पर खांसी का जड़ से इलाज हो जाता है, पर इसको हमें कंटिन्यू रखना पड़ता है। जैसे है नंबर 1 शहद और अदरक का मिश्रण। 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच अदरक का रस मिलाएं। दिन में 2-3 बार खाएं। उसको मिला के रख लीजिए, उसको हाथ पे लेकर थोड़ा चाटते रहो उसको। यह गले की जलन को कम करता है और खांसी में तुरंत राहत देता है।
इसको दिन को कम से कम 2-3 बार कर लो और रात को सोते टाइम भी कर लो। ये काफ़ी रिलीफ पैदा करता है। नंबर 2 है तुलसी और काली मिर्च की चाय। अगर हम तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा बनाकर या फिर उसकी चाय बनाकर पीते हैं तो भी काफ़ी आराम मिलता है। इसमें हमें क्या करना होता है, जैसे 5-6 तुलसी की पत्तियां ले ली, 2 काली मिर्च ले ली और थोड़ा अदरक उबाल लें। उसको हम उबाल के छान के काढ़ा सा बना लें। सुबह शाम पिए। बलगम निकालने और गले को साफ करने में यह बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है। अगला है हल्दी वाला दूध। आप जानते ही हो हल्दी एंटीबायोटिक होती है। ये काफ़ी चीज़ में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, तो इसमें हल्दी में भी ये बहुत ज़्यादा रिलीफ करती है। अब इसको यूज़ कैसे करना है, जैसे 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रात को पिएं। सर्दी जुकाम और खांसी सब में असरदार होता है। इसका दूध थोड़ा कड़वा सा लगता है पर ये बहुत ज़्यादा रिलीफ करता है। अगला है भाप लेना यानी स्टीम इनहेलेशन। वैसे तो स्टीम इनहेलेशन का एक मशीन सी भी आती है, पर अगर आपके घर में वो नहीं है तो हमें क्या करना चाहिए, गर्म पानी में थोड़ा अजवाइन या नीलगिरी तेल डालें, 5-10 मिनट भाप लें। बलगम ढीला करता है और सांस की नली साफ करता है। अगला है मुलेठी चबाना। ये तो इन सारी चीज़ों में सबसे अच्छा आता है मुलेठी चबाना। इसको हम कैसे करते हैं, मुलेठी गले की सूजन और खांसी दोनों में लाभकारी है। जैसे गले में सूजन सी आ जाती है, गला दुखता है बोलते हुए, खांसते हुए, सांस लेते हुए, थोड़ा दर्द सा होता है, तो उसमें मुलेठी बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली सामग्री है। चलिए गाइस, अब हम जानते हैं अगर खांसी ज़्यादा बढ़ जाए तो हमें डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए। हमें डॉक्टर को अगर खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा है, अगर खांसी करते करते हमें 2 हफ्ते हो गए हैं तो हमें डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। या फिर खांसी करते हुए खून निकलता हो या बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा बलगम आए तो भी हमें डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। बुखार या सांस लेने में दिक्कत होती हो तो भी हमें डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। या फिर फेफड़ों में इन्फेक्शन, एलर्जी या टीबी जैसी बीमारियों का संकेत है तो भी हमें डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। उसमें हमें घर का कोई इलाज नहीं करना चाहिए। तो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। बाय, थैंक यू।